मछली का अंडा का खुशबू आ रहा है। अंडा बना रही है क्या मछली का? हाँ, मछली फ्राई हो गया है तो मैं अंडा फ्राई कर रही हूँ। मछली का अंडा तावा में बहुत ही मछली अच्छा का लगता अंडा है। कौन कौन खाते हो कमेंट में जरूर बताना गाइस। और हम सबको तो बहुत पसंद है ना सुष्मिता? हम लोग के घर में तो सब कोई खाते हैं। कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है, देख सकते हो। आप लोग भी जरूर ट्राई करना। मछली का ओके, अंडा। ट्राई कर लेना, ये बोल रही है इसलिए।